Yeah. MD, JPB. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look. I tell shorty drop it for a real one. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women, if I want them then I tell them. Don't get fly for these women, I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better, you only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. You know, I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. MD, JPB. You already know, baby. Yeah. I said I already done it. Everything you wanna do, I already. You know that you know that yeah. I said you know that yeah. Damn, it's gonna be a long night. वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो माशाल्लाह ये कोटा काफी खास है माशाल्लाह, इसको देख सकते हो आप लोग। काफी गोल बटोल बकरा है, शॉर्ट हाइट है थोड़ा दूसरे बकरों से, लेकिन अगर वेट वगैरह में देखेंगे माशाल्लाह बहुत ही अच्छा बफ वगैरह सामने देख सकते हो आप लोग। तो बात करेंगे रमीश भाई से। अस्सलाम वालेकुम रमीश भाई। रमीश भाई, ये जो बकरा है इसका पहले भी मैंने वीडियो बनाया था, सेकंड टाइम इसका वीडियो बन रहा है। माशाल्लाह जो बकरे का चाल चलन और पेट वगैरह देख रहा हूँ मैं, पेटी वगैरह भी जो हिसाब से इसने खोला है बहुत ही अच्छा दिख रहा है माशाल्लाह बकरा। तो इस बार इस बकरे के बारे में थोड़ा बताइए। ये एक्चुअली अभी फिलहाल है 90 केजी पे, 90 केजी टू 95 के आसपास है लगभग जी। इसमें अभी फ्रेश 8 दांत लगाया, 8 दांत फ्रेश फ्रेश 8 दांत है। 38-39 की हाइट है माशाल्लाह। और इसमें एक है कि मैंने कभी मतलब मेरी लाइफ मेरी इसकी बात कर रहा हूँ, मैंने इसके जो शेप है जी, ये पेट का जो हिस्सा है, ये मैंने कभी कोई दूसरे बकरे में नहीं देखा। अच्छा, मतलब सेल्फ फीडिंग में। लेकिन माशाल्लाह मैं इसका पैर वगैरह देख रहा हूँ और झालर वगैरह देखने के साथ में इसकी स्किन वगैरह भी माशाल्लाह काफी लूज है। तो इसको जैसे अपने पास एक भराई का बकरा है, तो इसका प्लान क्यों नहीं बना भराई का? सेल्फ फीडिंग में अल्हम्दुलिल्लाह इतना अच्छा रिजल्ट दिया इसने, तो नहीं सोचे। और भराई के वैसे भी 2-3 बकरे हैं अपने पास जी। इसके लिए बोलो अगर इसने मतलब सेल्फ फीडिंग में अच्छा खासा उसने रिस्पांस दे दिया, रिजल्ट बहुत अच्छा मिला अल्हम्दुलिल्लाह इसका। वो जैसे नहीं सोचे। इसका फेस वगैरह भी थोड़ा बाल, इसका फेस का बफ वगैरह माशाल्लाह उसकी स्किन को पूरा एक लुक दे रहा है जो हिसाब से बकरा है। और ये पलटी भी मार सकते हैं अगले साल के लिए, पलटी भी मार सकते हैं। 8 दांत लगाया है। हाँ, और जगह भी बकरे में अच्छी खासी दिख रही है माशाल्लाह। तो संतोष भाई, इस बकरे के बारे में थोड़ा बताइए। सेकंड टाइम वीडियो बन रही है तो थोड़ा हिस्ट्री बताइए बकरे की। मतलब उस टाइम भी वैसा क्या 70-75 किलो का था जी। अभी तो समझ लो बढ़ गया, वजन तो बढ़ गया। वो मुंह से खा पी के वो मतलब ऐसा है कि खाने पीने में अच्छा बकरा है। हाँ। और खेलने कूदने में माशाल्लाह मारता नहीं है बकरा, लेकिन खेलता है ये। उसको खाली हाँ बोलिए, क्या बोले थे संतोष भाई? उसको खाली मस्ती करने का, वो खेलने का उसको बहुत शौक है। दिन भर भी खेलते रहेंगे तो वो कुछ करेगा, खेलने वाला थकता नहीं है। हाँ, इसको छोड़ देंगे ना अभी थोड़ा। रमीश भाई छोड़ो इसको थोड़ा, ये देखो छोड़े ना, जैसी उसकी मस्ती चालू हो जाती है। ये देखो इसको अगर कोई पलटी भी करता है माशाल्लाह तो बहुत अच्छा देगा रिजल्ट। और खाने पे ही देगा, मतलब सेल्फ फीडिंग पे देगा माशाल्लाह। हाँ, इनको मैं पूछना चाहता हूँ संतोष भाई, इन लोग को ये बकरे जो है अपने, इनको दूध वगैरह ऐसा कुछ देते नहीं है? नहीं, वैसे मतलब नॉर्मल डाइट पे अच्छा चल रहा है। नॉर्मल डाइट पे अपना ऐसा ही अच्छा चलता है, तो अपने को जरूरत नहीं पड़ती। हाँ, तो माशाल्लाह बकरा देख सकते हो आप। इसका इंशाल्लाह 5-6 किलो का तो फर्क पड़ जाएगा। 80-85 तक तो पहुंच ही जाएगा ईद तक माशाल्लाह।
इसका 95 सॉरी भाई, हाँ 95 सॉरी 90 kg पे अभी है, 95 तक चला एक्सपेक्ट कर 95 सकते तक हैं। पहुंच जाएगा। और भी दे सकता है क्या, बोल नहीं सकते। बकरे के खाने के ऊपर है, फिलहाल क्लाइमेट के हिसाब से थोड़ा सा वेट में फर्क आ रहा है। हाँ हाँ कम हो रहा है सब बकरों का, ऐसा नहीं हो रहा है। जी। बारिश गिर रही है, बारिश आ रही, धूप आ रही, उसमें थोड़ा बकरा खाने तो पीने में थोड़ा मतलब ये चीज के लिए तो कोई ऐसा कुछ सोल्यूशन है नहीं बना हुआ। सोल्यूशन है, कुदरत ही है सर। लेकिन फिर भी अगर हम लोग अंदर देखेंगे तो वेंटिलेशन वगैरह, फैन वगैरह सब बराबर। कंटिन्यूसली चालू है कि इन लोग को गर्मी नहीं हो और अच्छा खासा इन लोग ले ले हवा वगैरह। और माशाल्लाह बकरा जो लेंथ है इसकी, जो पेट के पास से जो बना है मुंह से लेकर लेंथ तक, बहुत ही अच्छा बकरा है। तो इसका भी जो भी है कॉल पे ही होगा बात। जी जी, जो भी कॉल पे इंटरेस्टेड रहेगा उसमें। जी जी जी। और अगर जैसे अभी ट्रैवलिंग का आता है एक इशू कि लॉकडाउन चल रहा है, तो जैसे अगर कोई बाहर मंगाता है मुंबई से बाहर, डिलीवरी इंशाल्लाह डिलीवरी मुंबई के बाहर की तो अभी फिलहाल जवाबदारी नहीं दे सकता हूँ जी। और मुंबई में तो मैं मेरी जवाबदारी से आपका बकरा आपके घर पे पहुंचा दूंगा। और एक सवाल मैं पूछना भूल गया प्रीवियस वीडियोस में कि हम लोग नंबर किसका डालेंगे मेन? नंबर एक मेरा है जी, मेरे छोटे भाई का रेहान का है जी। और अब्बा का है। तो चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं।